हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल हिट ऑफ वेलकैनो। दिस इज सौरभ सिंह और आज हम लोग जा रहे हैं ओपी भाई के इसुजू की टेस्ट करने। आज रेडी हो चुकी है, ऑलमोस्ट रेडी। हमने अपना जो किलोमीटर वाला वो होता है टेस्ट, वो पूरा कर लिया है। थोड़ा सा ऑफ रोड और थोड़ा सा गाड़ी के बारे में आपको दिखाते हैं कैसे लगती है। चलने वाली गाड़ी 4x4 है ये तो।